दुनिया का सबसे बड़ा जंगल जिसे हम अमेज़न रेन फॉरेस्ट के नाम से जानते हैं, ये जंगल इतना बड़ा है कि इसमें इंडिया जैसे 2 मुल्क आबाद हो सकते हैं। इस जंगल को 8 मुल्कों की सरहदें लगती हैं। एक अंदाजे के मुताबिक ये जंगल तकरीबन 70 लाख स्क्वायर किलोमीटर में फैला है। आज तक कोई भी इंसान इस जंगल को मुकम्मल एक्सप्लोर नहीं कर पाया। यहाँ तकरीबन 40,000 करोड़ दरख्त पाए जाते हैं, जिनकी वजह से इसे दुनिया के फेफड़े भी कहा गया है, क्योंकि दुनिया की तकरीबन 20% ऑक्सीजन यही जंगल फराहम करता है। हैरानकुन तौर पर इस जंगल में आज भी 20 लाख इंसान मौजूद हैं, जिनका बाहरी दुनिया से कोई कनेक्शन नहीं। जिस जंगल में हम जदीद हिफाजती साजो सामान के साथ भी जाने से डरते हैं, उस जंगल में बगैर किसी टेक्नोलॉजी के जिंदा रहना किसी अजूबे से कम नहीं।